नमस्कार जी। क्या होता है, हमारी गाड़ी जब भी हिलती डुलती है ना तो आपको अलग से ऐसा लगता है कि जैसे जो चद्दर होती है वो आवाज़ कर रही हो, टन टन की। तो ये देखिए, दो कारणों से होता है। या तो आपका पीछे वाला लीफ स्प्रिंग अगर ढीला हो, ढीला मतलब उनके गैप हो जाए, तो ऐसा लगता है मेटल टू मेटल कांटेक्ट होता है। या एक कारण और होता है, गाड़ी आपकी डिसबैलेंस होती है, तो आपकी जो बॉडी बुश होते हैं वो कट जाते हैं। अभी वो क्या होता है मैं आपको दिखाता हूँ। इसे कहते हैं बॉडी और चेचिस बुश। तो ये क्या है, कुछ दिनों बाद दब जाते हैं और गैपिंग आ जाती है। तो क्या है, ये आपस में जब भी आपकी गाड़ी डिसबैलेंस होती है, जैसे उधर गई तैसे उठेगा और नीचे दबेगा, तो इनमें गैपिंग नहीं होनी चाहिए। और जब ये बहुत दब जाते हैं तो इनको चेंज कर दिया जाता है। अब सबसे बड़ी बात है कि ये 100 रुपए के ही आते हैं। दो टाइप के इनमें लगे रहते हैं, एक नट वाले लगे रहते हैं और एक सिर्फ बुश लगे रहते हैं, उसमें रबर बस रहती है, वो सीधे रखे हुए रहते हैं। तो जब भी गैप होता है ना तो टन टन की आवाज आती है। ये देख रहे हो आप, ऐसा ढीला नहीं होना चाहिए कभी भी। तो अभी ये क्या है कि जब भी गाड़ी ऐसे ऊपर की ओर उठती है ना तो इतना गैप है तो ये नट ऊपर की ओर खिसकता है, तो यहाँ पे आपको हल्का सा पैर के पास बॉडी मूवमेंट मिलता है। ऐसे ही मेरा वो वाला भी ढीला है, ऐसा ही मेरा ये वाला भी ढीला है। ये देखो कितना ज़्यादा ढीला है। और ये 17 नंबर का वोल्ट है। और दरअसल क्या है कि मैंने इसको टाइट करने की कोशिश की तो मेरे पास इसकी गोटी नहीं है और इसमें बहुत ज़्यादा दम लग रहा है, तो मैंने टाइट करने की कोशिश की, हो ही नहीं रहा। बहुत टाइट, मतलब बहुत हार्ड है, मेरी हिम्मत नहीं पड़ी। मैं मैकेनिक से करवाऊँगा। और कितना 20-25 रुपये लग जाएगा, 50 या 100 रुपये दे दूंगा, जितना भी है। तो चलिए मैकेनिक के पास चलते हैं। आपने गैपिंग तो देख ली, तब टाइट कैसे करते हैं आपको दिखाता हूँ मैं। और आप इसे कैसे पहचानोगे, एक बात मैं बता दूँ। जब भी मेरी गाड़ी फुल 7 हो जाती है, मतलब 6+1, तो इनसे बॉडी से आवाज़ आना बंद हो जाता है। मतलब ढीलापन मतलब टाइट हो जाता है बुश, तो आवाज़ बंद हो जाती है। और जैसे ही हल्की हो जाती है, 1-2 लोग बैठते हैं तो आवाज़ आती है। तो बुश का आपको पता करने का ये भी अच्छा ढंग, अगर वो ऐसा कर रहा है, हल्के पे आवाज़ कर रहा है, वैसे पे नहीं कर रहा है, तो समझ जाओ बुश की प्रॉब्लम। एक तो आप फिजिकल चेक कर लोगे तो भी मालूम चल जाएगा। ठाकुर साहब बहुत दिन से गाड़ी चला रहे हैं इन्होंने। DI है इनके पास 99 3 गियर वाली, 4x4 थी तो हटा दिए 4x4। अब उसका स्टेयरिंग में प्रॉब्लम है, नहीं तो आपको ला के दिखाते। यहाँ से मेरे में आवाज़ बाद में चेक करेंगे। आपको हल्का सा खन खन की आवाज़ आ रही, हद से ज़्यादा ढीला था। क्यों भैया, बहुत ढीला था ना? टाइट कर रहे हैं ना, गोटी लगा के इसलिए टाइट कर रहे हैं क्योंकि ढीला ना। अभी मैं सारे बॉडी चेक करवाऊंगा, जो जो ढीला होगा तो भैया कर देंगे। बहुत ढीला था, बहुत ढीला था। हाँ, बहुत ढीला था। इसका भी नट ढीला है। किसका? अरे हाँ यार, कह दे यार, जोन जोन ढीला हो। अरे वो मालूम किसका है आपको? वो गियर का माउंट है, वो भी ढीला। पता है। अरे मैं वीडियो बना रहा था इसलिए बता रहा। आपको नहीं बता रहा। ये देखो ढीला है ये। अरे बाप रे, ये देखो ढीला है। अरे बाप, बहुत ढीला था। ये देखो, अरे बहुत ढीला है ये। अरे बाप रे, देख रहे हो कितना ढीला है। ये दूसरे टाइप का बताया है ना बुश, ये है, ये रबर वाला बुश। ये गाड़ी में आवाज करने अभी बिल्कुल भी आवाज़ नहीं है साहब, 100% ख़त्म हो चुकी है। मैं आपको ख़राब रास्ते पे चला के दिखाता हूँ। पहले मैंने ट्राई नहीं किया था, आपको पहले की आवाज़ नहीं आई है, पर इतने में ही आवाज़ आ जाती थी, हल्का सा बॉडी जब डाउन होती थी। ये जो आप रास्ता देख रहे हो ना, बिल्कुल ख़राब है, इसमें बॉडी टेढ़ी होगी। इसमें बिल्कुल भी आवाज़ नहीं है, देखो एक भी आवाज़ नहीं है, साउंड नहीं है। पहले इतने में तो टन टन आवाज़ करती थी। जब पट्टा टूटता है तो ऐसे होता है, एक साइड पे झुक जाती है, एक साइड पे उठ जाती है। वो ठाकुर साहब जो थे ना, उन्हीं की गाड़ी, तो एक साइड पे झुक गई है और एक साइड पे उठी हुई है, पट्टा टूट जाता है। तो चलिए मेरी कहानी
मेरा जिस टाइम पे बॉडी बुस्ट चेंज हुए हैं ना, मैं सोचा होगा कमानी का होगा, मैंने सब पे काम करा दिया, पर बहुत ज़्यादा बिल्कुल न्यू गाड़ी की तरह इसका अब काम हो गया। तो अगर आपके में बॉडी से हल्की फुल्की आवाज़ आती है करवा लीजिएगा। अभी मैं आपको और ख़राब रास्ते पे दिखाऊंगा, चलता हूँ आगे तो आपको दिखाऊंगा। और पट्टा तोड़ दिए सागर साहब की गाड़ी पूरी झुकी रही है बोले। हाँ झुकी रही है, मुर्गा चढ़ा है ना। हाँ पट्टा तोड़ दी, डस्ट लगा है बिल्कुल। डस्ट है उसमें, बहुत ज़्यादा लोड है। चलिए मैं आगे दिखाता हूँ। बिल्कुल ख़राब, इतने में तो आवाज़ आ जाती थी। ये देखो, ये कोई भी आवाज़ नहीं है, सिर्फ सस्पेंशन का साउंड है, हल्का फुल्का, वो भी नहीं है, आपको नहीं समझ में आता होगा। इतने में तो टन टन गाड़ी आगे पीछे चारों तरफ से आवाज़ करती थी। बिल्कुल आवाज़ ख़त्म हो गई सच में। देखो ना पूरी ख़राब अवस्था है, और देखो ना बॉडी पूरी हिल रही है गाड़ी। देखो मतलब काफ़ी बहुत सुधार हो गया साहब, बहुत ज़्यादा। अभी इसको चला लें। मैंने एक्सीलेटर नहीं लिया है, देख लो आप, इसी से ही मैं चलाता हूँ। मैं आपको एक चीज़ दिखाता हूँ, मैंने बैलेंस राड का बुश भी चेंज करवाया है, ये देखो। और 40 पे जितना पावर प्लस हिलती है ना, उतना M2 DICR हिलती है कि नहीं निकलती है, आपको दिखाता हूँ मैं आगे जाके। और ये देखिए मैंने कांच भी खोल रखा है, ऐसा भी नहीं है कि कांच बंद है तो रोल कम हो जाएगा। ये देखो अब मेरी 40 के आसपास पहुंच गई, 45। और ये देखो कोई भी रोल है पर इतना नहीं है। पहले तो बिल्कुल गाड़ी घूम जाती थी, देखो वो पावर प्लस में तो काफ़ी ज़्यादा, फिर भी इसमें काफ़ी कम। जब भी आपके बुश में गैप होंगे ना तो बॉडी रोल भी ज़्यादा हो जाएगा, तो इतना ध्यान रखें। बाकी यहीं तक वीडियो था, मिलते हैं आपसे किसी और वीडियो में।